जैसे इधर से मछलियाँ घाट पड़ता तो मछलियाँ घाट से रात में मक्खी भी नहीं निकलती है। जी जी, आदमी तो दूर रहा। ये बहुत खतरनाक घाट बता रहे हैं। हाँ। कौन से राज्य में ये एमपी में है। ये तो चलती गाड़ी में इनका पत्थर का भी ऐसा निशाना है, सीधा ड्राइवर के सिर में लगेगा ऐसे। क्या बात कर रहे हैं? तो मतलब ये बाहर खड़े होते हैं और ये बाहर से सीधे निशाना लगा देते हैं। आदिवासी है जी, वो तो शिकार खेलते हैं तो पत्थर उठाते हैं, उनको गोली की जरूरत नहीं पड़ती, उनका अंधेरे में वो निशाना मार देते हैं। तो कभी रात में चले नहीं, हम तो 5 बजे भी दिन छिपने से पहले ही साइड में लगा देते हैं, इंडोर कर देते हैं गाड़ी। जी जी जी, सुबह चलते हैं, बाकी वहाँ कांड होते रहते हैं।